इंजन को सही से काम करने के लिए इंजन का ठंडा रहना बहुत ही जरूरी है और इंजन को मुख्यतः 3 तरीकों से ठंडा रखा जाता है, जिसमें सबसे पहले आता है एयर कूलिंग, फिर ऑयल कूलिंग और अंत में लिक्विड कूलिंग। एयर कूलिंग में इंजन को ठंडा रखने के लिए एयर का इस्तेमाल किया जाता है। इसे ज्यादातर छोटे इंजन में इस्तेमाल किया जाता है। फिर आता है ऑयल कूलिंग। इस प्रोसेस में इंजन ऑयल को एक पंप की मदद से रेडिएटर में भेजा जाता है, जहाँ वो ऑयल ठंडा होकर वापस इंजन में चला जाता है, जिससे वो इंजन ठंडा रहता है। फिर आता है लिक्विड कूलिंग। ये सिस्टम बड़े इंजनों में लगा होता है। इस सिस्टम में एक अलग से लिक्विड कूलेंट भरा होता है, जो इंजन की गर्मी को सोख कर रेडिएटर के जरिए वातावरण में रिलीज कर देता है। ये कूलिंग सिस्टम सबसे बेहतर और इफेक्टिव होता है, क्योंकि इसमें भरा हुआ कूलेंट बड़ी आसानी से इंजन को ठंडा रखता है। तो बताओ, इस कूलेंट को कितने दिनों पर चेंज करना चाहिए?